सब्सक्राइब कीजिए हमारी चैनल जेपी टीच को और इस बेल आइकन को दबाएं हमारे लेटेस्ट वीडियो। तो फ्रेंड्स, आप अपने घर को साफ करने के लिए यूज़ करते होंगे वैक्यूम क्लीनर का, जो जिसे आप मैनुअली चलाते होंगे, या झाड़ू का, या पोछे का, या किसी और चीज़ का। लेकिन आज मैं आपके लिए एक ऐसा गैजेट लाया हूँ जो रोबोट क्लीनर है, यानी रोबोट वैक्यूम क्लीनर। आपको इसमें कुछ नहीं करना है, आपको बस एक रिमोट का बटन स्टार्ट दबाना है। इसमें इनबिल्ट सिस्टम लगा हुआ है जो ऑटोमेटिक स्टार्ट हो जाएगा। इसमें सेंसर लगे हुए हैं, कैमरास लगे हुए हैं जो ऑटोमेटिक वेज में काम करते हैं। जो 3D ग्राफिक क्या होता है कि कोई भी वस्तु को पहले से स्कैन करके उसकी स्थिति को पहचान लिया जाता है और वहां से हट दिया जाता है। अगर इसमें 3D ग्राफिक का यूज़ नहीं किया जाएगा तो ये किसी भी वस्तु से टकरा जाएगा। यानी आपने स्टार्ट बटन दबाया अपने मोबाइल का, या मोबाइल से भी कंट्रोल कर सकते हैं इसे, या अपने इसके साथ एक रिमोट मिलेगा, उसका रिमोट का दबाया, जैसे स्टार्ट हुआ तो बॉल जैसे ही आया यानी दीवार आया तो वहाँ पर उससे स्टॉप होना है। लेकिन स्टॉप होने के बजाय अगर टकरा जाए तो ये तो मिस्टेक होगा और ये डैमेज भी हो सकता है। इसलिए इसमें 3D ग्राफिक और सेंसर का यूज़ किया जाता है, जिससे क्या होता है कि पहले स्कैन कर लेता है किसके आगे पीछे ऊपर नीचे क्या क्या चीज़ आने वाला है और उसे स्कैन करके वहाँ से हट दिया जाता है। इसमें ऐसे सॉफ्टवेयर, ऐसे प्रोग्राम का यूज़ किया जाता है। इसका कूलिंग सिस्टम और इसका क्लीनिंग सिस्टम बहुत ही एडवांस तरह का है। ये आपके सारे कूड़ों को एक बिल्कुल छोटा सा डिब्बा में डालकर आपके सामने देगा। इसमें दो तरह के आपको मिल जाएंगे क्लीनिंग सिस्टम, एक नीचे पोछा मारने वाला और एक आगे हार्ड मटेरियल के लिए है। अगर कोई हार्ड मटेरियल है तो उसे काट के उसे छोटे छोटे पीस में करके ये स्टोर करेगा डिब्बे में। आप इसे फर्श साफ करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। ये बॉलिंग के लिए नहीं है क्योंकि बॉल पे नहीं चलेगा। देखिए इस टेक्नोलॉजी को ही 3D टेक्नोलॉजी कहा जाता है। जो अगर आप नॉर्मल वैक्यूम क्लीनर रोबोट है वो अगर काम करेगा तो दीवार से टकरा जाता है, जिससे खराब हो जाता है या डैमेज हो सकता है, ठीक है। लेकिन हमारे वैक्यूम क्लीनर में क्या है, एलजी में क्या है कि आप में इसमें सेंसर है। इसमें बिल्कुल हाईटेक टेक्नोलॉजी का यूज़ किया गया है। पहले इस तरह का टेक्नोलॉजी नहीं था। आप इसे सोफ़ा के नीचे, बेड के नीचे भी यूज़ कर सकते हैं सिंगल बटन से। आप अगर चाहें तो इस पर नज़र भी रख सकते हैं, क्योंकि रोबोट है, मशीन है, कभी भी कुछ भी हो सकता है, इस पर नज़र रखना ज़रूरी है। तो आप इसे बाय कर सकते हैं ऑनलाइन किसी भी स्टोर से।